नमस्ते, मैं डॉक्टर मुनीरा शाहपुरवाला एक पल्मोलॉजिस्ट हूँ। क्या आपको लगता है सिर्फ एलर्जी नाक तक ही सीमित है? इससे छींक आना, सर्दी होना यही हो सकता है? नहीं, एलर्जी कोई भी हिस्से में इन्वॉल्व हो सकती है। अगर एलर्जी लंग्स में है, इसे हम एस्थमा बोलते हैं। इसके साइंस है छाती में जकड़न होना, खांसी होना, बलगम अंदर अटका हुआ लगना और सांस लेने में दिक्कत होना। ये चीज़ें अगर सीज़न में बदल रही है या कुछ चीज़ों पे ट्रिगर हो रही है तो आज ही आप चेक करवाइए। थैंक यू।